نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن ساری انبیاء کرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمۃ للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ برادران اسلام، عزیز دوستوں، اچھا دوست زندگی کا سب سے بہترین سرمایہ ہے۔ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ قول منقول ہے، وہ فرماتے ہیں اسلام قبول کرنے کے بعد نیک اور صالح دوست سے بہتر کوئی چیز نہیں ہے۔ دوستی کے نتائج فقط دنیاوی معاملات تک محدود نہیں ہیں، بلکہ اس کا اثر بندے کے دین اور آخرت پر بھی پڑتا ہے۔ کسی بھی انسان سے دوستی کرنے سے قبل ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان پیش نظر رکھنا چاہیے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الرجل علی دین خلیله فلینظر احدکم من یخالی۔ آدمی اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، ہر انسان کو دیکھ لینا چاہیے، غور و فکر کر لینا چاہیے کہ وہ کس سے دوستی کر رہا ہے، اس کا بیٹھنا اٹھنا کن لوگوں کے ساتھ ہے۔ ایک دفعہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر کے عرض کرنے لگا اللہ کے رسول قیامت کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سائل سے عرض کیا قیامت کے بارے میں سوال کر رہے ہو، تیاری کیا ہے تمہارے پاس؟ کہا اللہ کے رسول میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا المرء مع من احبہ، روز قیامت آدمی اس کے ساتھ ہوتا ہے جس سے وہ محبت کرتا ہے، جس سے وہ دوستی کرتا ہے۔ کسی انسان سے دوستی اس کے مال اور دولت کو دیکھ کر کے نہیں کی جاتی، کسی انسان سے دوستی اس کا عہدہ اور منصب دیکھ کر کے نہیں کی جاتی، بلکہ اس کا دین دیکھ کر کے کی جاتی ہے، اس کا ایمان دیکھ کر کے کی جاتی ہے۔ کسی انسان سے اللہ کے لیے محبت کی جاتی ہے، اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کل قیامت والے دن فرمائے گا کہاں ہے وہ لوگ جو میرے خاطر ایک دوسرے سے محبت کیا کرتے تھے، آج میں انہیں اپنے سائے میں جگا دوں گا۔ اور ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جو نہ انبیاء ہیں نہ شہداء ہیں، اللہ سے ان کے خاص قرب کی بنا پر انبیاء اور شہداء رشت کریں گے۔ صحابہ اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا اللہ کے رسول یہ کون لوگ ہیں جن کے مقام اور مرتبے کو دیکھ کر کے، اللہ سے ان کا جو خاص قرب ہے اس کو دیکھ کر کے انبیاء اور شہداء رشت کریں گے، کون ہیں یہ لوگ؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو بغیر کسی قرابت داری کے، بغیر کسی واسطے کے، محض اللہ کے لیے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، جو محض اللہ کے لیے ایک دوسرے سے دوستی کرتے ہیں۔ تو ہمیں کسی انسان سے اگر دوستی کرنی ہے
तो अल्लाह के लिए दोस्ती करनी चाहिए। दोस्त के औसाफ क्या होनी चाहिए? जब हम किसी इंसान से दोस्ती करें तो किन बातों को देख करके दोस्ती करनी चाहिए, या अच्छे दोस्त के औसाफ क्या है? इस्लाम में अच्छे दोस्त का सबसे पहला मेयार है ईमान। अहले कुफर के साथ, मुल्हिदों के साथ दोस्ती जायज नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तुसाहिब इल्ला मुमिनन वला याकुल तआमक इल्ला तकी। सिर्फ मोमिन से दोस्ती करना और तुम्हारा खाना सिर्फ मुत्तकी खाए। इसलिए कि आदमी जिन लोगों के साथ खाता है, पीता है, दस्तरखान शेयर करता है, उनके अखलाक और किरदार से भी मुतासिर हो जाता है। इसीलिए फरमाया वला याकुल तआमक इल्ला तकी, तुम्हारा खाना सिर्फ परहेजगार लोग खाएं। सिर्फ मुत्तकियों के साथ, परहेजगारों के साथ बैठ करके खाना खाओ। तो जिस इंसान से दोस्ती की जा रही है वो ईमानदार। अल्लाह ने कुरान मजीद में जगह जगह अहले ईमान को अहले कुफर की दोस्ती से मना किया है। जैसे अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल काफिरीना औलिया मिन दूनिल मोमिनीन। ए ईमान वालों, मोमिनों को छोड़कर के अहले कुफर को अपना दोस्त ना बनाओ। और एक जगह अल्लाह ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूदा वन नसारा औलिया। ए ईमान वालों, यहूद और नसारा को अपना दोस्त ना बनाओ। ये आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। وَمَنْ يَتَوَلَّهُمْ مِنْكُمْ فَإِنَّهُمْ مِنْهُمْ। यकीनन तुम्हें से जो उनसे दोस्ती करेगा उसका शुमार भी उन्हीं लोगों में से होगा। और अल्लाह दालिमों को हिदायत नहीं देता है। गैर मुस्लिमों के साथ आप अच्छा मामला कर सकते हैं, अच्छा बर्ताव कर सकते हैं, हुस्ने अखलाक के साथ आप पेश आ सकते हैं, आप उनके साथ तिजारती ताल्लुकात कायम कर सकते हैं, ये सारे काम आप कर सकते हैं, लेकिन दीन की बिना पर उनसे दोस्ती नहीं कर सकते। लकुम दीनकुम वलिया दीन। तो जिस इंसान से दोस्ती की जा रही है उसमें ईमान का पाया जाना जरूरी है। और दूसरा वस्त ये है कि वो मुत्तकी हो, वो परहेजगार हो, वो अल्लाह से डरने वाला हो। यकीनन जो अल्लाह से नहीं डरता वो दिगर अखलाकी अकदार का क्या पासो लिहाज करेगा। इसीलिए अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाया, रोज़े क़यामत अल-अख़िल्लाउ यौमइज़िन बअदुहुम लिबअदिन अदू इल्लल मुत्तकीन। रोज़े क़यामत दोस्त एक दूसरे के दुश्मन हो जाएंगे। जो दुनिया में एक दूसरे के दोस्त थे, एक दूसरे पर जान कुर्बान करने के दावे और वादे किया करते थे, फरमाया कल क़यामत के दिन दोस्त एक दूसरे के दुश्मन बन जाएंगे सिवाय परहेजगारों के। मुत्तकियों को, परहेजगारों को उनकी दोस्ती का फायदा सिर्फ इस दुनियावी जिंदगी में नहीं है बल्कि आखिरत में भी होगा। जिस इंसान से दोस्ती की जा रही है उसके अखलाक अच्छे हों, वो किताब और सुन्नत का पाबंद हो, वो बिदाती ना हो, और खसूसियत के साथ वो ऐसा बिदाती ना हो जो लोगों को बिदअत की दावत देता हो, जो गलत अकाइद का प्रचार करता हो। यूनुस बिन उबैद रहमतुल्लाही अलैह ने एक दफ़ा अपने बेटे को एक बिदअती के पास से आते देख करके पूछा, कहाँ से आ रहे हो? बेटे ने कहा कि मैं फलां के पास से आ रहा हूँ। यूनुस बिन उबैद रहमतुल्लाही अलैह ने फरमाया कि अगर मैं तुम्हें किसी बदकार औरत के पास से निकलते हुए देखता तो मुझे इतनी तकलीफ नहीं होती जितनी कि अब मुझे तकलीफ हो रही है। कहा कि ऐ मेरे बच्चे, तो कल क़यामत के दिन, कल तो रोज़े क़यामत अल्लाह के सामने चोर बन करके, फासिक और फाजिर बन करके मिले ये बेहतर है फला शख्स के अकीदे के साथ मिलने से। और आगे फरमाया, यकीनन बदकार औरत ये तुम्हारी जवानी को तबाह बर्बाद कर देती है, लेकिन ये जो बिदाती है जिसके पास से तुम आ रहे हो ये तुम्हारे दीन और ईमान को बर्बाद कर देता है। तो जिस इंसान से दोस्ती की जा रही हो वो ऐसा इंसान हो जो किताब और सुन्नत का पाबंद हो, बिदअती ना हो, गलत अफकार और गलत नजरियात और गलत अकाइद का प्रचार करने वाला ना हो, वरना इसकी दोस्ती आपके लिए नुकसान का बाइस बनेगी। जिस इंसान से आप दोस्ती कर रहे हैं ज़रूरी है कि वो भलाई का हुक्म भी देता हो, बुराई से रोकने वाला हो।
उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल किया गया, पूछा गया अच्छे दोस्त की पहचान क्या है। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, अच्छे दोस्त की पहचान ये है कि वो तुम्हें भलाई का हुक्म दे, बुराई से रोके। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मुझे ऐसे लोगों की दोस्ती पसंद नहीं है जो मेरी बुरी आदतों को भी अच्छा बताए, जो मेरे ऐब को हुनर बताए, जो मेरे कांटों को भी फूल बताए, मुझे ऐसे लोगों की दोस्ती पसंद नहीं है। तो उस इंसान से दोस्ती करें जो आपको आपके अयूब से बाखबर करे, आपकी इस्लाह करे, भलाई का हुक्म दे, बुराई से रोके, न ये कि हर काम में आपकी मुआफ़त करे। अल्लाह ने फरमाया, वल मुमिनून वल मुमिनात बअबुहुम औलिया बाद, यकीन मोमिन मर्द मोमिन औरतें आपस में एक दूसरे के दोस्त हैं। यअमुरून बिल मारूफ व यनहूना अनिल मुनकर, वो बाहम एक दूसरे को भलाई का हुक्म देते हैं, बुराई से रोकते हैं, सलात कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं। व युतीउन अल्लाह व रसूलह, अल्लाह उसके रसूल की इताअत करते हैं। उलाइका सयरहमुहुल्लाह, यही वो लोग हैं जिन पर अल्लाह रहम फरमाने वाला है। यकीनन जो लोग दोस्ती के मामले में शरीयत के मुकर्रर करदा उसूल और ज़वाबित की पासदारी नहीं करते हैं, कल क़यामत के दिन लोग अफसोस करेंगे, कहेंगे कि ऐ काश मैं फलां को अपना दोस्त ना बनाया होता। अल्लाह ने फरमाया, यौम यअद्दुज़्ज़ालिमु अला यदै, क़यामत के दिन ज़ालिम अपने हाथों को काट काट कर कहेगा, अपने हाथों को चबा चबा कर कहेगा, या लैतनी तख़्तु मअ रसूलि सबीला, ऐ काश मैं रसूल के रास्ते पर चला हुआ होता। या वैलता लैतनी लम अत्तख़िज़ फ़लानन ख़लीला, ऐ काश मैं फ़लां को अपना दोस्त ना बनाया होता। लक़द अज़ल्लनी अनि ज़िक्रि बादा इज़ जाअनी, ज़िक्र के आने के बाद, नसीहत के आने के बाद, क़ुरान के आने के बाद उसने मुझे बहका दिया। तो क़यामत के दिन इंसान अफसोस करेगा, लेकिन उस अफसोस का उसे कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसीलिए दोस्ती के मामले में शरीयत के जो मुकर्रर करदा उसूल और ज़वाबित हैं, हमें इसका पासो लिहाज रखना चाहिए। जब अबू तालिब मर्ज़ुल मौत में मुब्तला हुए, जिंदगी के आखिरी अयाम थे या जिंदगी का आखिरी दिन, सकरात का आलम इन पर तारी था, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी इयादत को तशरीफ ले गए। चचा से कहा कि ए या चचा, ए मेरे चचा जान, ला इलाहा इल्लल्लाह ज़बान से अदा कर दो, कुल ला इलाहा इल्लल्लाह कलिमतन उहाज्जुलक बिहा इंदल्लाह, बस ज़बान से एक दफ़ा कलमा पढ़ लो, मैं कल क़यामत के दिन इस कलीमे को अल्लाह के दरबार में तुम्हारे लिए दलील बनाऊँगा और तुम्हारे लिए सिफारिश करूँगा। लेकिन अबू तालिब के पास वहाँ अबू जहल बैठा हुआ था, अब्दुल्लाह बिन उमैया बैठा हुआ था। अबू तालिब से कहने लगे, क्या तुम अब्दुल मुत्तलिब के दीन से एराज कर रहे हो, अब्दुल मुत्तलिब का दीन छोड़ रहे हो? क्या हुआ अबू तालिब का, इन लोगों की दोस्ती का नुकसान, अबू जहल की दोस्ती का नुकसान क्या हुआ, अब्दुल्लाह बिन उमैया की दोस्ती का नुकसान क्या हुआ? अबू तालिब ने कलमा पढ़ने से इनकार कर दिया और कुफर पर मौत वाक़े हो गई। तो गर्ज हमें ज़रूरी है कि दोस्ती के मामले में सलाहियत और सालिहियत, इन दोनों का एतबार करें, नेक लोगों को, सालेह लोगों को, परहेजगार लोगों को दोस्त बनाएं, उनसे दोस्ती करें। अल्लाह से दुआ करते हैं कि परवरदिगार तो हमें तौफीक दे कि हम लोग इस मामले में जो शरीयत की जो तालीमात हैं उसका पासो लिहाज रख सकें। जब तक तू जिंदा रख, इस्लामी ईमान एहसान पर जिंदा रख, खातिमा हो इस्लामी ईमान एहसान पर, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका। إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بكر أبو زيد رحمة الله عليه وفرماتے ہیں دوست کی تین قسمیں ہیں، नंबर एक सदीक मनफ़ा, मफाद परस्त दोस्त, जो आपसे किसी दुनियावी फ़ायदे के लिए दोस्ती करता है।
जब तक वो फायदा हासिल होता रहता है वो आपसे दोस्ती करता है, वो आपसे चिमटा रहता है। जब उसका मतलब पूरा हो जाता है वो आपसे किनारा कशी इख्तियार कर लेता है, बल्कि आपको पहचानने से इनकार कर देता है, बल्कि दुश्मनी पर उतर आता है। ये सदीक मनफा मफाद परस्त दोस्त, ऐसे दोस्तों की माशरे में कमी नहीं है। नंबर दो, सदीक लद्दा लज्जत का दोस्त, ये कौन है? ये वो लोग हैं जो महज वक्त गुजारी के लिए आपसे दोस्ती करते हैं, टाइम पास के लिए, वक्त गुजारी के लिए। ऐसे लोगों की दोस्ती से ना आपको कुछ दुनियावी फायदा हासिल होने वाला है, ना उखरवी फायदा हासिल होने वाला है, सिवाय वक्त के ज़िया के। ऐसे लोग आपका वक्त ज़ाया करके रख देंगे। जो सदीक लज्जा बस टाइम पास के लिए, वक्त गुजारी के लिए आपसे दोस्ती करते हैं। और तीसरे नंबर पर एक दोस्त की किस्म ऐसी है, सदीक फजीला, फजीलत और शर्फ का दोस्त, मुखलिस दोस्त, जो आपसे अल्लाह के लिए दोस्ती करता है, जो आपकी इस्लाह करता है, मुश्किलात और मसाइल में आपको तनहा नहीं छोड़ता है, बल्कि साए की तरह आपके साथ रहता है, जिसकी मुलाकात से आपको अल्लाह की याद आती है, जो आपके ईमान में इजाफे का बाइस बनता है। ईसा अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, फीमन नुजालिस, हम किनसे दोस्ती करें? ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, जालिसु मन युज़क्किरुकुम बिल्लाहि रुयतु, ऐसे लोगों से दोस्ती करो जिनकी मुलाकात से तुम्हें अल्लाह याद आए, जिनको देखने से तुम्हें अल्लाह याद आए। ऐसे लोगों से दोस्ती करो जिनकी गुफ्तगू तुम्हारे इल्म में और तुम्हारी मालूमात में इजाफा करे। नंबर दो, ऐसे लोगों से दोस्ती करो जिनके अमल और किरदार से तुम्हें आखिरत की याद आए। ये है मुखलिस दोस्त। ऐसे लोगों को पहचान करके हमें दोस्ती करनी चाहिए। यकीनन जो लोग ऐसे लोगों से दोस्ती करते हैं, जो मुखलिस होते हैं, जो मुत्तकी होते हैं, परहेजगार होते हैं, ऐसे लोग दुनिया और आखिरत के फायदों से अपने आप को मालामाल करते हैं। तो फर्ज आज के लिए इतनी सी गुफ्तगू काफी है। इन अल्लाह व मलाइकातुहु युसल्लून अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. عباد الله رحمني ورحمكم الله، ان الله يأمركم بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى واولى وعز وجل وتقوى.